बहुत सारे कस्टमर्स का यही सवाल होता है कि ऑल्टो में डायनामिक लाइट्स कहाँ इंस्टॉल होती हैं? ये आप अपनी स्क्रीन पे देख सकते हैं। इसके डैशबोर्ड में डोर्स के अंदर डायनामिक लाइट्स इंस्टॉल की हैं, जो कि बहुत ही खूबसूरत लुक प्रोवाइड करती हैं। म्यूज़िक लाइट्स भी इंस्टॉल की हैं, जो कि हमारे पास प्रीमियम ग्रेड की होती हैं, जिनकी ब्राइटनेस आप अपनी स्क्रीन पे चेक कर सकते हैं। सिंगल कलर करना है या रनिंग एनिमेशन सेट करनी है, मोबाइल एप्लीकेशन के थ्रू आप कर सकते हैं। 6 स्ट्रिप्स इसमें आपको मिलती हैं, 2 आपके डैशबोर्ड में इंस्टॉल होती हैं और 4 आपके डोर्स के अंदर इंस्टॉल होती हैं। इसी के साथ इसका मीटर भी कस्टमाइज़ किया है, रेड एंड व्हाइट कलर के अंदर मीटर की ब्राइटनेस भी आप देख सकते हैं। अगर आप भी अपनी गाड़ी मॉडिफ़ाई करवाना चाहते हैं या कोई भी कार मॉडिफ़िकेशन से रिलेटेड प्रोडक्ट बाय करना चाहते हैं, स्क्रीन पे व्हाट्सएप का नंबर मिल रहा है, इस नंबर पे राब्ता करके आप अपना ऑर्डर प्लेस करवा सकते हैं।